कितनी बर्फ भर गई है। कल वार्निंग थी। और ये बैक डोर है। ये इतना हमने सुबह साफ किया है ताकि डोर खुल जाए। ये देखो ट्री ऐसा लग रहा है कि कॉटन ट्री हो गया है। ग्रिल्स पे कैसे जम गई है, जैसे बर्फ के बैलून्स बन गए हैं नीचे।